अदालत अज़मी ने पीर के रोज एक अर्जी की सुनवाई के दौरान व्हाट्सएप और उसके मुशफाना कंपनी फेसबुक को नोटिस जारी किया जिसमें उन्होंने अपनी नई राजदारी पॉलिसी के मुतालिक चार हफ्तों में वजाहत पेश करने को कहा चीफ जस्टिस एस ए बोबदे ने फेसबुक और व्हाट्सएप को खिताब करते हुए कहा कि आप होंगे दो तीन ट्रिलियन डॉलर की कंपनी लेकिन लोगों की राजदारी की हिफाजत उससे कहीं ज्यादा अहम है दाखिल किए गए अर्जी में दरखास्त गुजार ने व्हाट्सएप की नई पॉलिसीज को हिंदुस्तान में लागू नहीं करने देने की मांग किया बल्कि यूरोप की तयशुदा राजदारी पॉलिसीज के तर्ज पर इसे लागू करने की गुजारिश किया गौरतलब है कि जनवरी में व्हाट्सएप ने अपनी नई राजदारी पॉलिसी को 8 फरवरी से लागू करने का ऐलान किया था जिसे मजीद तादाद में लोगों की सख्त मुखालफत के बाद 15 मई तक टाल दिया दरख्वास गुजार की जानिब से किबार वकील श्याम दीवान ने व्हाट्सएप की दोहे मेयार की निशानदेही करते हुए कहा कि यूरोप और हिंदुस्तानी सार्फ के लिए अलग अलग पॉलिसी हैं वहीं व्हाट्सएप की तरफ से वकील कपिल सिब्बल ने इस दावे को पूरी तरह से नकारते हुए कहा कि नई राजदारी पॉलिसी यूरोप के अलावा हर जगह लागू होगा और अगर हिंदुस्तान की राजदारी के मुतालिक कोई कानून है तो उसे मानने में कोई गुरेज नहीं होगा श्याम दीवान ने कहा है कि व्हाट्सएप को किसी भी सूरत में फेसबुक के साथ डेटा बांटने की इजाजत नहीं देना चाहिए जैसा कि पर्सनल डेटा प्रोटेक्शन बिल 2019 अभी पार्लियामेंट में जेरे तजवीज़ है और इसे जल्द ही अमल पैरा कर दिया जाएगा